हाय गाइस, ब्लाइंड टेक मुन्नी यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज की वीडियो में मैं ये बताने वाली हूँ कि वीडियो में इफ़ेक्ट कैसे लगा सकते हैं आसान तरीक़ा से। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आने से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कीजिए। और व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल में जुड़ना चाहे तो इस चैनल के अबाउट से जुड़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो पर इफ़ेक्ट कैसे लगा सकते हैं। एप्लीकेशन का नाम है वीडियो गुरु, आप लोग को मिल जाएगी प्ले स्टोर पर। अभी मैं फाइल मैनेजर पर जाती हूँ और एक वीडियो सेलेक्ट कर लेती हूँ इफ़ेक्ट लगाने के लिए। 16 sec calendar, file manager, recent, file more, search images, videos, file manager, videos, albums, 1 hour ago, unchecked. तो मैंने वीडियो सेलेक्ट कर लिया। अभी मैं जाती हूँ वीडियो गुरु पर। 6:56 p.m. Cancel button. Selected more button, delete button, move button, send button. Android system. Send nearby sharing video.guru. वीडियो गुरु मुझे मिल चुकी है, यहाँ पर क्लिक करती हूँ। Video maker. मैंने क्लिक किया। अभी मैं जाती हूँ राइट की ओर। Item view. BT video edit replay button. यहाँ से वीडियो को रिप्ले कर सकते हैं। Video edit play button. यहाँ से वीडियो को प्ले पॉज कर सकते हैं। जहाँ पर इफ़ेक्ट लगाना है वहाँ तक वीडियो को प्ले करना है, उसके बाद पॉज करना है। मैं वीडियो को प्ले करती हूँ। Video maker. तो मैंने वीडियो प्ले किया है, मुझे यहाँ से इफ़ेक्ट लगाना है। इसको मैं पॉज कर देती हूँ। अभी मैं जाऊँगी राइट की ओर। 0/0 edit preview multi-clip layout fab action BT म्यूज़िक में क्लिक करती हूँ। म्यूज़िक पर क्लिक किया, फिर से मैं जाऊँगी राइट की ओर। text stick effect trim bip filter speed रिकॉर्ड के ऊपर फिर से क्लिक करती हूँ। क्लिक किया, फिर से मैं जाऊँगी राइट की ओर। crop music volume rotate flip button sounds local effects इफ़ेक्ट के ऊपर क्लिक करती हूँ। recent तो मैंने यहाँ पर इफ़ेक्ट पर क्लिक किया। कोई से भी एक इफ़ेक्ट सेलेक्ट कर लेती हूँ वीडियो में लगाने के लिए। beep 60005 ये वाला इफ़ेक्ट सेलेक्ट करती हूँ। तो ये बीप वाला इफ़ेक्ट मैंने सेलेक्ट किया। अभी मैं बैक बटन की थोड़ी सी ऊपर टच करूँगी, मुझे मिलेगी यूज़ बटन। यूज़ पर क्लिक करती हूँ। 2 minutes beep 6 beep यूज़ यहाँ पर क्लिक करती हूँ। यहाँ पर मैंने क्लिक किया। अभी मैं प्ले करके दिखाती हूँ वीडियो में इफ़ेक्ट लगी या नहीं लगी। /03007 video edit play button कैसे लगा सकते हैं आसान तरीका। तो वीडियो में इफ़ेक्ट लग चुकी है और इसको सेव करने के लिए टॉप राइट कॉर्नर पर टच करना है। BTN save button यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, यहाँ पर सेव पर एक बार क्लिक करती हूँ। क्लिक किया। अभी मैं फिर से लेफ्ट की ओर 2 बार स्वाइप करती हूँ लेफ्ट की ओर। BTN help button BTN back button item view save button तो मैंने लेफ्ट की ओर 3 बार स्वाइप किया तो मुझे सेव का ऑप्शन फिर से मिली। यहाँ पर क्लिक करके वीडियो को सेव कर सकते हैं और मिल जाती है गैलरी पर। तो गाइस, आप लोग भी इस तरीक़ा से वीडियो पर इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। आप लोग को वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।